दोस्तों नमस्कार। आज आपसे बात करेंगे इस वेपोराइजर के बारे में। दोस्तों ये वेपोराइजर फीवर, कोल्ड, कफ एंड अस्थमा में काफ़ी ज़्यादा लाभदायक होता है। देखने में कुछ इस प्रकार का होता है। साथ में आती है एक केबल एंड सप्लाई प्लग, ये कप और ये कप का कवर। अगर आपको ये खोलना है तो आपको इस तरह से घुमाना होगा, ये खुल जाएगा। इसके अंदर ये मॉड्यूल होता है जिसके अंदर हीटिंग एलिमेंट रहता है। आपको इसमें पानी भरना है और इसको इस तरह से बंद कर देना है। दोस्तों बंद करने के बाद आपको सप्लाई में कनेक्ट कर देना है और सप्लाई में कनेक्ट करते ही इसके अंदर जो पानी है वो हीट होगा और इस होल से एक फ्यूम, वेपोराइज वाटर की फ्यूम निकलेगी, जिसको आप अपनी नाक और मुंह के द्वारा अपनी फेफड़ों में और लंग्स में ले सकते हैं, जिससे आपको खांसी, जुकाम, हैवी फीवर, अस्थमा में बहुत फ़ायदा मिलता है। दोस्तों इस आइटम का लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां से ये आइटम ले सकते हैं। अगर आपने ये आइटम पहले भी यूज किया है तो कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको आइटम कैसा लगा। अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।